सर थोड़ी सी क्या है, हम्म। मुझे 2021 2021 में एक बहुत भयंकर चक्कर आया था सर। अच्छा, और वो ठीक। चक्कर आया था कान में आवाज आने की वजह से। तो उस समय मुझे मतलब ऐसा लगने लगा था कि मैं मरने वाला हूँ। तो हम्म फिर टेबलेट टेबलेट लेके मैं ठीक हो गया। हम्म हम्म उस समय तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। हम्म लेकिन अभी वर्तमान में हम्म तब से लेकर आज तक हम्म वो कान में आवाज आने का डर और चक्कर आने का डर बना रहता है सर। हम्म, चक्कर आता नहीं है, डर अलग। बना रहता है, ऐसा लगता है कि मैं गिर जाऊंगा, मुझे लग जाएगी है। हम्म और ओवरथिंक सर बहुत ज्यादा होती है। ओवरथिंक इतनी ज्यादा होती है सर कि हम्म मतलब हम्म मान लीजिए मैं ऑफिस में कुर्सी पे बैठा हूं तो मुझे ये लगता है कि अब जैसे मान लो मुझे हार्ट अटैक आ गया यहाँ पे, तो मेरे हम्म कलीग्स क्या करेंगे, मुझे उठा करके अस्पताल ले जाएंगे। तो मैं वो पूरा इमेजिन अपने मन ही मन में कर लेता हूँ सर। होता कुछ ओके। नहीं है, हम्म अपने आप वो दिमाग में चलती रहती है। अब आज शाम से सर क्या है, इवनिंग के भोजन आज मैं कर नहीं पाया जिम जिम वगैरह की वजह से। तो हम्म मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मुझे हार्ट अटैक पड़ने वाला है। हम्म शाम से बहुत टेंशन हो रही, अपने आप पता नहीं क्यों विचार आ रहे हैं, बस ना कहीं दर्द हो रहा है ना कुछ हो रहा है। ये विचार हमेशा बने ही रहते हैं सर। और सर एक्चुअल में अब मुझे ये मैंने यहाँ पे साइकेट्रिस्ट से कंसल्ट किया। तो हम्म बोले एनजाइटी है, एनजाइटी एनजाइटी, उन्होंने टेबलेट दी। मैंने सर कुछ समय टेबलेट खाई भी। हम्म। लेकिन मेरी एज सर 35 है। मैंने सोचा ऐसे इससे यार ये क्या दवाइयाँ खा रहे हैं, तो मैंने थोड़ा सा ग्राउंड पकड़ा, एक्सरसाइज वगैरह की, घूमना हम्म फिरना चालू किया। हम्म ये सब चीजें की तो कुछ समय तो सर बेटर लगा। लेकिन उसके बाद फिर कभी कभी ऐसा लगने लगता है जैसे बहुत घबराहट हो रही हो, बहुत ज्यादा मतलब हार्ट पाल्पिटेशन भी नहीं बढ़ता है। सिम्टम्स एक भी नहीं आती सर, केवल माइंड और हार्ट। हम्म। लेफ्ट हैंड साइड में कहीं भी दर्द होगा ना सर, तो मुझे ये लगता है कि अब बस हार्ट अटैक पड़ने वाला है। तो सर ये इन चीजों से लेकर के मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। और मैं ठीक है। बहुत दिन से आपको फॉलो कर रहा था, आपकी वीडियो देख रहा था। अब मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ सर कि ये प्रॉब्लम जो हो रही है वो कान की वजह से है या नर्व की वजह से है या रियलिटी में मेरी एंजाइटी है। और सर मैंने इसके लिए एक थोड़ा अध्यात्म से भी जुड़ा हूँ। एक हम्म चर्च के फादर हैं, उनसे हम्म कंसल्ट किया। हम्म तो उनने मुझसे बोला कि तुम अपनी जो प्रॉब्लम्स है ना वो लिखा करो। तो सर मैंने एक दिन प्रॉब्लम्स लिखी, तो हम्म मतलब आप भरोसा नहीं करोगे, उस दिन मैं इतना अच्छा हो गया जैसे मैं पहले था। हम्म मतलब ना कोई टेंशन ना कोई चिंता कुछ भी नहीं। हम्म लेकिन जैसे ही मतलब शाम हुई हम्म और शाम से वो विचारों का आगमन फिर शुरू हो गया सर। हम्म। तो शाम से अच्छा, फिर तो प्रॉब्लम शुरू हो गई। जिसको आपने दिखाए थे ईएनटी वाले को, उसने सारी डिसीज लिखी, लास्ट में बीपी भी बता दिया आपको? जी जी। लास्ट में बीपी भी बता के छोड़ दिया, बोले ये है? हाँ ये है, और उनने फिर एक वर्डन 24 हाँ, और वर्टाइगो एक की। वर्टाइगो हाँ कहते हैं उसे, वर्टाइगो की। हाँ हाँ। मेरी बात समझ रहे हो आप? जी जी। चक्कर आने जैसा लगना अलग है जी सर। और चक्कर आना अलग है। जो जी वर्टाइगो होता है उसमें चक्कर आता ही जी सर। है ना? जी मतलब जी। उसको आपको पूरा झुमा देता है। जी जी। और जो एंजाइटी होती है उसमें ऐसा लगता है कि आप गिरे गिरे गिरे, पर दैट वो होता नहीं है। जी सर। यू आर थिंकिंग अबाउट कि यू आर गिरे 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 गिरे। जी जी। मेरी बात समझना। जी बिल्कुल सर। सांप सामने खड़ा है, जी जी। अलग बात है, लेकिन जी सर। सोचना कि सांप आया आया आया, समझ रहे? जी जी। लेकिन सांप सामने खड़ा है वो अलग है, और जो आया आया हम सोचते हैं वो अलग है। जी सर। तो तुम्हारे साथ क्या वाला है? आया आया आया। आया आया जी। तो आया आया का क्या मतलब है? कुछ मतलब नहीं। कि चक्कर आने मतलब वाला तो ये है नहीं। मतलब नहीं, मतलब आया आया का मतलब ये है कि वो तुम अपने मन से बुला रहे हो, मतलब मन से ही बता रहे हो सब कुछ। जी मतलब सर। जो आपका मन है हम्म। वो इतना ज्यादा स्ट्रेस्ड है ना? वो जी सर। इतना ज्यादा परेशान है जी जी। कि वो अपनी परेशानी को सॉल्व करने के लिए, जी जो सर। अपने अंदर के इमोशंस को क्योर करने के लिए, वह आपको किसी भी हद तक कहीं तक भी गिराने की आवश्यकता कर सकता है। अच्छा। और यह सब वह अपने, कहना चाहिए, अपने सेटिस्फेक्शन के लिए करता है। ये जो आप कर अच्छा। रहे हो ना, ये जो आप करते हो, ये भी आप अपने आप को कहीं उलझाने के लिए ही करते हो। अब मैं कुछ बातें पूछना चाहता हूं आपसे। नशा क्या करते हो?
सर कुछ भी नहीं करता हूँ, शराब नहीं पीता। हाँ, ये पान में तंबाकू खाता हूँ सर। सर क्या मजाक कर रहे हो यार? नहीं सर, मैं वो आपसे झूठ नहीं बोलूंगा सर। आप मेरे लिए ये मतलब इतना मोटिवेट करते हो। आपके वीडियो देख के मुझे रात में नींद आती है सर। आपके जब तक वो एक आध टिप्स नहीं देख लूं मैं, और आपके जो कहने पे मैं टमाटर वमाटर सब खा रहा हूँ। मतलब कि ऑफिस में किसी के सलाद नहीं रखी रहती होगी, एक एचएम के ऑफिस में सलाद रखी रहती है। मैं सर पूरा फॉलो कर रहा हूँ अच्छा आपके लिए। चलिए, हाँ, शादी कब हुआ था आपका? शादी लेट करने का रीजन ये रहा सर, पुराना अफेयर हाँ, जो बहुत दर्दनाक था, और वो लड़की धोखा दे के चली गई। फिर मैं एकदम बहुत ज्यादा सैड रहने लगा, वही दर्द भरे नगमे सुनना, और अपने अपने आप को टोटल डिस्ट्रॉय करना। हाँ सर, मैं एक बात और बताऊंगा सर, मैंने वाइन भी पी है। मैंने मतलब जब ये अफेयर टूटा था तो उस समय मतलब 2019 से लेके 2021 तक सर मैंने वाइन भी मतलब डेली, जब तक मैं वाइन नहीं पीता था मुझे नींद नहीं आती थी। सर सुन रहे हैं आप? बिल्कुल सुन रहा हूँ, ऐसी बातें तो मैं बहुत सुनता हूँ। तो सर मैंने उस समय, और उसी समय आपको शायद याद होगा कोरोना का समय था, तो मैंने नए वाले हेडफोन लिए थे। तो मैं हेडफोन लगा के रात भर, मतलब हेडफोन चल रहा है और लगाए लगाए सो गए। ओहो। और फिर उसके बाद जो मुझे वो अच्छे से याद है, 28 अगस्त 2021 को मुझे जो वो चक्कर आए सर, मैंने लाइफ में पहली बार अपने आप को इतना असहाय महसूस किया। मैंने अपने बड़े भैया से बोला, भैया मुझे ले चलो, नहीं तो मैं आज मर जाऊंगा। खड़े होने में चक्कर आ रहे थे, लेटने में चक्कर आ रहे थे, हर जगह चक्कर आ रहे थे। नहीं, वो फिर चक्कर ही आ रहे थे आपको। उसको ही एग्जैक्टली बीपी भी कहते हैं। अच्छा। वो उसमें आपको ऐसा लगेगा कि अगर और उसमें ऐसा था क्या कि जैसे आप गर्दन नीचे झुका रहे थे तो एकदम से ऐसा लग रहा था कि बस अब भी गिर गए? सर मैं खड़ा नहीं हो पा रहा था, मैं हाँ हाँ लेटा था, हाँ, लेटे बिल्कुल में भी बिल्कुल आ रहे थे बिल्कुल, चक्कर। लेटने में भी बीपी भी कहते हैं हाँ उसको। लेकिन ये जिस किसी के साथ भी होती है जी सर। उसको इनिशियली बहुत भयंकर डर लगता है। जी सर, वो वो डर, एक डर हमेशा हाँ, बना रहता है सर। वो डर एक्चुअली में इस वजह से लगता है क्योंकि हम वो जो चक्कर को है कुछ और समझ लेते हैं। जी सर। वो चक्कर की वजह से डर नहीं लगता है आपको, ये बात हमेशा जी याद जी रखना, मेरी बात समझना मैं क्या बोल रहा हूँ। जी वो जो डर आपके अंदर उत्पन्न हुआ था उस चक्कर की वजह से डर नहीं हुआ था। जी। उस जो चक्कर को आपने जो नाम दे दिया होगा ना कुछ, कि यू आर गोइंग टू डाई, है ना? अच्छा। आपने नाम दे दिया ना उसे कि आप हाँ। मरने वाले हो, आपके साथ पता नहीं क्या हो गया। हम्म। और यह इसलिए हुआ है क्योंकि जो व्यक्ति बहुत स्ट्रेस्ड होता है, और आपने अभी अपना पूरा हिस्ट्री मुझे बता ही दिया जी जी कि सर। 1921 भयंकर शराब परी, फिर वहां पे गाली गलौच हुई, दिल टूटा मेरा, ये फिर कान में मैंने ईयर भोंपू लगा के सोया भी। तो ये एग्जैक्टली वही रीजन है, ये और कुछ नहीं है। मैं सर इतने डॉक्टर्स को दिखा चुका हूँ। मैं शांत, अभी तुम्हारे पैरों के तले से जमीन निकलने वाली है, तुमको एक्चुअल वजह पता चलने वाली है कि तुम्हारे साथ है क्या 2 मिनट जी में। सर। अच्छा ये बताओ, ईमानदारी से बताना, जी। मास्टरबेशन कितना किया है? मास्टरबेशन सर बिफोर मैरिज के पहले। मैरिज के हाँ सर, पहले नहीं? हफ्ते में 1 या 2 बार। कभी ठीक कभी है, तो मतलब ये 19 से 21 के बीच में बहुत ज्यादा किया है। 19 से 21 के बीच में जब वो छोड़ के गई हाँ थी, हफ्ते में 2-3 बार भी हो जाता होगा ना? हाँ। जी जी सर। और पहले तो सर ये प्रॉब्लम थी कि अगर मास्टरबेट नहीं करो तो नाइट फेल हो जाता था। ये कब की बात बता रहे हो, 19 से पहले? ये 19 से वो लड़की 21 के के आने बीच से, में। अच्छा 19 से 21 के बीच में। जी अच्छा एक और चीज पूछना चाहूंगा। जी सर। देखो दारू का भी आपने बता ही दिया कि 19 से 21 3 साल बहुत होता है शराब पीना, जी। और वो भी तुम बहुत फाड़ के शराब पी होगी तब फाड़ तो की पी। सर डेली, मतलब डेली मैंने लॉकडाउन में, आप भरोसा नहीं करोगे, मैंने लॉकडाउन में कैसे एक मतलब 200 रुपए का क्वार्टर मैंने 800-800 रुपए में लिया है। इतना बाप, भयंकर आदि हो गया था। और मुझे जब ये चक्कर आया फिर मैं ऐसा डर गया कि फिर उसको छूने का मन नहीं हुआ कभी। चलो, तम्बाकू खाना कौन सी उम्र से शुरू किया था? तंबाकू खाना सर मैं जयपुर से पढ़ा हुआ हूँ, तो 2000
5 में दिलबाग गुटखा चलता था वहां हम पर, केसर पता है वाला। पता है मैं हाँ वहां जयपुर बहुत जाता हूँ विजिटिंग में। तो सर वहां से दिलबाग खाना शुरू किया था मैंने। हम्म। फिर वो वहां से लौट के आए, इंदौर में आए तो वो खैनी वाला आता था, वो इंदौर में खैनी वाला खाया। फिर घर पे लौट आया, सीधा मल के और सुपारी पेपरमेंट डाल के खाते, वो खाना शुरू किया। तो अभी वो तो चल ही रहा है सर। आज अभी मैं कुछ नहीं बोल पा रहा हूँ। आज एक काम करो, आप रात में सोने के पहले जी सर। आप क्या करना, आप अपने बिस्तर पे बैठना सोने के पहले, जी और वहां पर क्या करना, सांस आती हुई जाती हुई सांस को देखना, जी सर। और उसमें यह ऑब्जर्व करना कि जब सांस अंदर आ रही है तो आपका पेट फूल रहा है, जी सर। और जब सांस बाहर जा रही है तो आपका पेट पिचक रहा है। जी सर। ये जरा करके देखो, फिर मुझे बताना कल आपको, ठीक है? जी अच्छा, एक और जी चीज जानना चाहूंगा, क्या आपको गैस बनती है? जी सर, गैस बनती है सर। बहुत सही। गैस बनती है सर। मैं मतलब कि कहना चाहिए पिछले अभी 2 महीने से बंद कर दिए गैस की टेबलेट, गुस्से ही में कि ये केमिकल ही केमिकल अंदर जा रहे हैं। और चलो, उसके पहले मैं रोज सुबह एक पेंट समझ या गया पेंट कोई भी ऐसी टेबलेट समझ ले गया लेता समझ था। गया समझ